और किसको खाना है? ये मटर। हैप्पी बर्थडे जिया। ये फूल इस बात की गवाह है कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। और उस दिन का इंतजार कर रहा हूँ जब तुम्हें भी मुझसे प्यार हो जाए। इस शहर की धूल मिट्टी और पोल्यूशन से तुम्हारी खूबसूरती न छा सकती। ये चाबी तुम्हारे घर के बाहर खड़ी गाड़ी की है। तुम्हारे जन्म